हेलो दोस्तों, आपका स्वागत है। आज हम कैसे टाइमिंग चेन की प्लेट को कैसे निकालेंगे। देखिए देखिए बिल्कुल बुरी तरह से टाइमिंग चेन ख़त्म हुई पड़ी है। ये देखिए रोलर बिल्कुल ख़त्म है। ये देखिए, और ऑयल पंप भी बिल्कुल ख़त्म है। इसका न्यू चेंज करेंगे हम। और ये देखिए जो ऑयल पंप पे रबड़ होती है वो भी कट कर नीचे पड़ गई है। और आपको वीडियो अच्छी लगे तो लाइक और सब्सक्राइब